Hey my loves, what's up? Welcome back to my channel. Yes, after a really long time, I'm going to share a haul video like new products launch in Nykaa Pay and I'm so excited to try them out. If you've seen my vlog on the Bengali channel, you guys know that I have ordered few new launches and also kuch mere liye naya products, like new for me. So yeah, please keep on watching. Let me just take a quick thumbnail screenshot. And we are done. Okay, one more haul is coming soon. Okay, अभी तक मुझे सारा product receive नहीं हुआ है and वो सब one brand product होने वाला है. सब new launches है and the brand is very affordable. You know, सबसे सस्ता वाला brand में से वो आप बोल सकते हो है. मेरे पास आज couple of lip oils and lip glosses है जो मैं video के end पे एक-एक करके swatch करके दिखाने वाली हूँ. So if you guys don't know it yet, Lakme has launched their skin tint. This is called Lakme Luminous Skin Tint. And इसका आपको price पड़ेगा 875 rupees for 23 ml only. पुराना वाला absolute वाला foundation था ना, वैसा ही इसका packaging है and like glass bottle के साथ plain plastic cap. And this is the applicator, which is good because I really don't like the spatula वाला applicator. वो काफी messy हो जाता है supply करना. And you will get total 6 shades to choose from. I wish कि और भी shade launch करते. I haven't applied any primer to see कि actually में कैसे काम करता है. Okay, so it has a very light coverage. As you can see, मेरा यहाँ पे दो pimple active acne का marks है. वैसे है ये काफी lightweight सा. And इसमें ना वो fragrance है. Coverage is very sheer. I have to build this up. एकदम tiniest amount में shimmer particles है जिसके लिए ये ना ऐसे luminous वाला finish दे रहा है. But you won't be able to detect it. The coverage is very very sheer. आप इसे चाहो तो और एक बार apply कर सकते हो. It won't look patchy or heavy at all because बिल्कुल भी feel नहीं हो रहा मेरी skin पे कुछ है अभी. I like the finish. The formula is really good, lightweight, but I'm not getting the point of buying this. I have tested it so that you don't have to. Next, मेरे पास है एक concealer and guess what? ये है Mars का Wonder Cover Concealer mid to full coverage. Price है 199 only. इसमें आपको मिल जाएगा total 4 shades, which is very bad. और दो मिलेगा आपको इसमें corrector, एक green और एक orange. I'm in the shade 04. This is in the packaging, plain matte packaging. Definitely looks like a high end brand. वो lip balm वाला applicator नहीं होता, वैसा वाला applicator है. And I think it's a pretty good match. Feels a little tacky, but the wow, but the coverage is really good. यहाँ पे लिखा हुआ कि it's mid to full coverage. तो अगर आप इसे layer up करते हो, तो I think you can get full coverage as well. But I am really liking the first layer वाला coverage. It's really good. You can use a beauty blender. उससे ज़्यादा अच्छे से blend हो सकता है ये. But यार 200 रुपए के हिसाब से तो ये काफी अच्छा concealer है. अंदर सा एक finish मिला है मुझे and with medium to full coverage, I think it's really good. I'm not even gonna build this up, but I think अगर आप इसे build करोगे तो आपको full coverage भी मिल सकता है. So नया एक brand launch हुआ है Nykaa पे, which is Le Male. इसका मुझे product price range काफी अच्छा लगा. 5 products मैंने order किया है. मेरे पास है इसका blush and contour. Price है 450 rupees, but I got it for 428. इसमें दो ही shade है, एक है tea rose और एक है pink blossom. I am in the shade tea rose. This is the blush shade and I'm gonna use my finger only. But ये काफी अच्छा है यार, काफी lightweight है and blend काफी आसानी से हो रहा है. I think you have to have a little control, otherwise ये थोड़ा सा uneven लग सकता है कहीं कहीं पे. Okay, so this is how it's looking right now. The shade is pretty good and also the pigmentation is really good and ये काफी lightweight भी है. तो बाद apply करूँगी इसका contour. इसका भी price 450 है. This is the shade. Right now, it's a cool tone wala shade hai. Grayish wala feel deta hai mujhe cool tone wala contours. Formula same iska blush jaisa hi hai. This shade, I guess, ye har ek skin tone pe work karega because aapko iske quantity pe dhyan dena hai kitna amount aap le rahe ho. Kafi sheer iska pigmentation hai. I think that's why it's called BB blush and BB contour because iska pigmentation is not
टू मच बट हाँ काफ़ी लाइट वेट है। मेरे पास तीन आई प्रोडक्ट्स है, एक है रेनिक आई शेडो पैलेट और एक है और दो है स्विस ब्यूटी का एकदम नया कलरफुल वाला लाइनर्स। सो मैं पहले ये यूज़ कर लेती हूँ, ये है रेनिक का फियरलेस पिंक आई शेडो पैलेट। इसमें आई गेस वेरियंट्स है, इसमें मिल जाएगा आपको न्यूड और एक मेटालिक वाला वेरिएंट। इसका प्राइस है $499 एंड इसमें आपको मिल जाएगा मैट्स के साथ साथ शिमर्स भी विथ अ प्रेस्ड ग्लिटर, जो कि ये वाला शेड है प्रेस ग्लिटर विच इज़ वेरी गॉर्जियस। दीज आर द स्वॉचेस एंड ये ग्लिटर वाला स्वॉच। पूरा प्रोडक्ट यहाँ पे आया नहीं है, मेरे फिंगर पर भी है बट इट्स नॉट बैड। आई डोंट नो शुड आई यूज दिस ऑन टॉप ऑफ दिस बिकॉज अदरवाइज पूरा खराब हो जाएगा। मेरे पास एक न्यूड पेंसिल है, ये है रेवोल्यूशन का स्ट्रीम लाइन आई लाइनर इन द शेड न्यूड एंड मेरे पास आई गेस इट्स नॉट अ न्यू लॉन्च। प्राइस इज $395। इसमें आपको बहुत सारा कलर्स मिल जाएगा, पेस्टल से लेके ब्लैक ब्राउन व्हाइट येलो तक का ऑप्शन मिल जाएगा। ओ बाय द वे इट्स वेरी वेरी क्रीमी, दिस इज द स्वॉच राइट हियर। Oh wow, can you see it's really extremely pigmented. I wish ki long lasting ho but mujhe iska jo press glitter hai dekh ke jitna promising lag raha tha utna promising hai eyes pe lag nahi raha hai. The moment I applied it with my finger, apply to ho gaya but jo niche ka eye shadow tha na wo us jagah se hat gaya literally. And second iska jo shimmers hai they are really good, very pigmented. Mattes are really good, not chalky at all. काफ़ी easily blend हो जाता है and also मुझे fallout तो दिखा ही नहीं, तो that is a great thing. But इसका जितना pigmentation palette पर दिखता है ना उतना eyes पर समझ में नहीं आता है, like you have to really work hard. All over I'm gonna give it a good 3 out of 5 और मे बी 2.5 out of 5। क्विकली मैं अप्लाई कर लूँगी हाईलाइटर, लेमिल का नया ब्रांड का हाईलाइटर है, पाउडर हाईलाइटर एंड इसमें मेरा शेड है 401 लूना एंड इसमें और एक है सन, ठीक है सन वाला गोल्डन सा है एंड ये थोड़ा सा शैम्पेन लाइक रोज गोल्ड टाइप सा है। इसका प्राइस है 450। अगेन सेम तरह का प्राइस लाइक 500 के नीचे आपको मिल जा रहा है प्रोडक्ट। तो दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक, इट फील्स वेरी क्रीमी एंड नॉट क्रीमी आई वुड से बट स्मूथ, नॉट क्रीमी स्मूथ। एंड ये इसका पिगमेंटेशन, लुक एट इट, इसमें कोई भी हार्श पार्टिकल्स आपको नज़र नहीं आएगा। आई थिंक इसका गोल्डन वाला शेड ना मेरे पे ज़्यादा अच्छा लगता, ये थोड़ा सा फेयर स्किन टोन के लिए अच्छा है। यू कैन बिल्ड द बैम इफेक्ट और यू कैन जस्ट लीव इट लाइक दिस, लाइक नेचुरल वाला इफेक्ट आएगा एंड आई थिंक इट्स रियली गॉर्जियस एंड ये डेफिनेटली आप डे टाइम पे एंड नाइट टाइम पे भी यूज़ कर सकते हो। यू कैन लेयर इट अप टू मेक इट लुक मोर बैम, यू नो ब्लाइंडिंग। ओके तो नेक्स्ट मेरे पास है आई गेस ये दो लाइनर्स जो मैं बोल रही थी, मैं स्वॉच करके दिखाऊंगी आपको। ये है स्विस ब्यूटी का कलर मी हैप्पी आई लाइनर, प्राइस है ₹249 एज यूजुअल, स्विस ब्यूटी का प्राइस फॉर्मल होता है एंड मुझे ₹224 पे मिला है। इसमें भी बहुत सारा कलर ऑप्शन मिल जाएगा, लाइक पेस्टल से लेके डार्क थोड़ा सा यूनिक कलर ऑप्शन मिल जाएगा आपको एंड दिस इज रिट्रैक्टेबल, जो चाहिए होता है यार, शार्प करने का मन किसको करता है एंड इट्स सो क्रीमी। ये है इसका स्वॉच राइट हियर, काफ़ी लाइट मिंट वाला शेड है, आई डोंट नो इसका टर्कोइज नाम क्यों है। वाह काफ़ी पिगमेंटेड है यार एंड इट्स रियली क्रीमी। रब इसको रब करते हो ना इट विल नॉट स्मच बट फेड अवे। सो आई डोंट थिंक मैं इसे अभी यूज़ कर सकती हूँ आफ्टर अप्लाइंग द न्यूड काजल बट आई थिंक ये वाटर लाइन पे, मैंने स्पेशली इसको मंगवाई है मेरे वाटर लाइन पे अप्लाई करने के लिए। होता नहीं कभी कभार आप कुछ कलरफुल आई लुक करते हो एंड यू डोंट वांट टू अप्लाई न्यूड और ब्लैक कलर अपने वाटर लाइन पे, तो उसके लिए तो ये काफ़ी अफोर्डेबल एंड गुड पिगमेंटेड वाला ऑप्शन है एंड ये एज ए सेड स्मज नहीं करता, ये फेड करता है। सो आई एम सुपर एक्साइटेड टू ट्राई इट और माई आईज़, मे भी अपने शॉर्ट्स वीडियो पे इसको यूज़ करके आपको बता दूँ कैसा लग रहा है आईज पे। मेरे पास बहुत सारा लिप प्रोडक्ट है, लिप लाइनर से लेके लिप ऑयल्स ग्लॉस सब है। सबसे पहले मैं ये लेमिल का जो लिप ऑयल एंड लिप लाइनर वाला कॉम्बो है मैं उसे ट्राई करके आपको दिखाऊंगी। लेमिल लॉन्ग लास्टिंग जेल लिप लाइनर एंड इसमें मेरा शेड है 409 एंड इसमें ना बहुत सारा न्यूड शेड्स आपको मिल जाएगा। आई नो थोड़ा सा वॉश आउट वाला फील आ रहा है आपको, आई थॉट ये थोड़ा डार्किश होगा बट ये डार्क नहीं, लाइट निकला। बट एनी वे ये ना काफ़ी पिगमेंटेड है एंड काफ़ी क्रीमी सा है
काफ़ी स्मूथली ग्लाइड कर गया लिप्स पे. एंड ऑल्सो प्राइस पॉइंट भी का देखा जाए तो इसका 275 है, तो काफ़ी अफोर्डेबल साइड पे ही है. इसके ऊपर से मैं अप्लाई करूँगी ये लिप ऑयल, एंड दिस इज लेनेल कम्फर्ट केयर लिप ऑयल विथ विटामिन ई, एंड माई शेड इज 402 स्ट्रॉबेरी. इसमें एक ब्लूबेरी वाला शेड भी है, वो थोड़ा सा क्लियर टाइप है. ये भी क्लियर ही है बट इसका थोड़ा टिंट है इसमें हल्का सा. इट्स वेरी ग्लॉसी, इज वेरी शाइनी. आई थिंक आई लव इट टोटली. बट हाँ, डोंट अप्लाई हिट ऑन टॉप ऑफ योर लिप लाइनर्स या फिर लिपस्टिक्स. आई लव द फ्रेग्रेंस एंड ऑल्सो द फॉर्मूला इज रियली लाइट वेट. सो या नेक्स्ट मेरे पास है इनसाइट का 3 लिप लाइनर्स जो कि 67 रुपीज में मुझे मिला है. दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक. ये भी रिट्रैक्टेबल, तो ये रहा वाओ, विच इज पिगमेंटेड. 01 ब्रेस योर सेल्फ, दिस इज 10. Absolutely love this and will highly recommend you guys to try the shades because the shades are also very pretty. इसके बाद मेरे पास है ये दो क्लीन साइड कॉस्मेटिक्स का मैट लिप सीरम, क्योंकि ये भी काफ़ी अफोर्डेबल था. इसका प्राइस 210 है, मुझे कुछ डिस्काउंट मिला होगा शायद, तो मैंने सोचा इसका भी क्यों ना मैं दो शेड्स मंगवा लूँ. दिस इज़ द पैकेजिंग, काफ़ी लग्जरियस वाला फील देता है आपको विद दिस रोज गोल्ड वाला कैप. पिंकिश मजेंटा वाला शेड है. दिस इज 16 फायर बॉक्स एंड इसमें मैंने एक न्यूड शेड भी मंगवाई है. आई थिंक इट्स अ परफेक्ट एवरीडे वाला शेड विच इज़ 04 बेगिन. आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी प्रिटी शेड एंड आई अप्लाई दिस काइंड ऑफ शेड ओनली एवरीडे वेयर के लिए. फ्रेग्रेंस ना वो एकदम लैक्मे फॉरएवर मैट जैसा है एंड वैसा ही बहुत हद तक उसका फॉर्मुलेशन भी है. पिगमेंटेशन बहुत ही अच्छा है, लाइक आई हैव डार्क लिप्स थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ से, तो वो भी कवर हो गया एक ही स्वाइप में. एंड द कलर इज़ वेरी प्रिटी, द फॉर्मुलेशन इज़ वेरी नाइस. नेक्स्ट मेरे पास है दो के ब्यूटी का न्यू लॉन्चेस. फर्स्ट वन इज़ देयर लिप टिंट एंड सेकेंड वन द लास्ट वन लास्ट प्रोडक्ट ऑफ दिस हॉल इज़ के ब्यूटी हाइड्रेटिंग लिप ऑयल. लिप टिंट में मेरा शेड है हनी. इसका प्राइस है 899 रुपीज़ एंड मुझे एज यूजल कोई ऑफर नहीं मिला बिकॉज इट्स द न्यू लॉन्च एंड इसमें भी बहुत सारा प्यार प्यार आपको शेड मिल जाएगा. ऐसे हर शेप वाला इसका एप्लीकेटर जो काफ़ी क्यूट है एंड यूनिक भी है. बट इसका जो फॉर्मूला है ना ऑलमोस्ट फील्स लाइक वाटर विथ अ लिटिल बिट ऑफ कलर. सो येस, ये रिमूव करने के बाद इसका टिंट रह जाता है लिप्स पे विच लुक्स वेरी नेचुरल. दिस इज द नेचुरल टिंट एंड नाउ इसका जो लिप ऑयल है वो काफ़ी मुझे यू नो अच्छा लगा था एड पे. सो दिस इज के ब्यूटी हाइड्रेटिंग लिप ऑयल ग्लॉस. इसका प्राइस है 899 रुपीज अगेन. वाओ, आई लव द शाइन एंड ऑल्सो अगेन इसमें ना कैंडी वाला फ्रेग्रेंस है. अगेन इट्स नॉन टैकी, लाइट वेट. बट हाँ, आपको ना ब्लू हेवन का भी लिप ऑयल्स इसी सेम तरह का ही मिल जाएगा. वो काफ़ी अफोर्डेबल है. अगर आप कुछ ढूंढ रहे हो अफोर्डेबल लिप ऑयल्स, ट्राई ब्लू हेवन वंस एंड दिस इज रियली नाइस. अगर आपको इफ यू डोंट माइंड पेइंग 899 फॉर अ लिप ऑयल ग्लॉस कम ग्लॉस, देन यू डेफिनेटली चेक आउट दिस वन. वेरी वेरी जूसी एंड शाइनी एंड डेफिनेटली प्लम्पी वाला लुक देता है लिप्स को. सो या दैट वॉज इट. आई लव द प्रोडक्ट. ये दो प्रोडक्ट्स को छोड़ के मुझे आज का हॉल का सब प्रोडक्ट्स ही काफ़ी अच्छा लगा है एंड आई वुड हाईली रिकमेंड यू गाइज टू ट्राई. ये दो एवरेज प्रोडक्ट है, आपको ऐसा ही सिमिलर प्रोडक्ट्स दूसरे ब्रांड का ही मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा क्वालिटी में मिल जाएगा. सो या दैट इज़ द फाइनल फिनिश्ड लुक with all the new products and I'm not quite happy with the eye look because of the glitters. काफ़ी घिसना पड़ा मुझे. But yeah, that is it. आपको कोई product का link चाहिए तो description box पर आपको मिल जाएगा with shade names and price. And I'll see you next time. Till then, bye. Take care and stay tuned for my next one brand haul, try on haul, new launches haul. Yeah, I love you all.